तो हे दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं हूं ऋषभ। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और आज की वीडियो में से मैं स्टार्ट करने वाला हूँ लेगो के ट्यूटोरियल्स। तो आप लोग सोच रहे होंगे मेरे चैनल के नाम में गेमिंग है और मैं ट्यूटोरियल्स बना रहा हूँ, मीन्स क्या है ये ऋषभ, व्हाट्स योर प्रॉब्लम। ठीक है, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, बस ऐसे ही सोचा कि ट्यूटोरियल्स बना लूँ तो स्टार्ट कर दिया बनाना। तो गाइस, आज की वीडियो में हम लोग एक पजल बॉक्स बना रहे हैं। तो आज हम एक पजल बॉक्स बनाएंगे लेगो का, और वो बहुत ही ट्रिकी पजल बॉक्स है। तो चले शुरू किया जाए। और ये वो पीसेज है जो आपको पजल बॉक्स बनाने के लिए लगेंगे। तो फिर ऐसे और फिर ऐसे और ये नीचे से ऐसे खाली होना चाहिए। तो ऐसे यहाँ पे रख लो। और गाइस, मैं आप लोगों को इस वीडियो में पजल बॉक्स कैसे सॉल्व किया जाता है वो भी सिखाऊंगा। तो ये इधर एक्चुअली तो ये है अपना पजल बॉक्स, और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसे सॉल्व कैसे किया जाता है। स्टेप 1, टर्न दिस ब्रिक। स्टेप 2, पुश इट gently. Step 3, remove this gray brick out. Okay, and step 4 is just pull this building like structure. And step 4 is to just slide this from the between, and you get money as the price. So that's how I made my puzzle box, and you get money as the price. So hope you like the video, guys, and if you like the video, please leave a like and subscribe to my channel, and do not forget to ring the bell icon, and I will meet you in the next video. But till then, goodbye guys.